नमस्कार दोस्तों सर्दियां आ चुकी हैं और आजकल जुकाम खांसी होना बहुत ही आम बात है। इसलिए आज मैं बात करूंगा मगहं की, जिसे छोटी पिपली भी कहते हैं। दोस्तों छोटी पिपली जो है वो खांसी के लिए और बलगम निकालने के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है। दोस्तों खांसी के लिए इसको आप भूनकर इसका पाउडर शहद के साथ मिला के इसको खा सकते हैं, जिससे आपकी सारी खांसी रिलेटेड बीमारी दूर होंगी। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।